नमस्कार दोस्तों, घरेलू टिप्स फॉर यू में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूखी खांसी को दूर करने के घरेलू टिप्स। वैसे तो सर्दी की वजह से खांसी होना एक आम बात है और यह सर्दी वाली खांसी ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 हफ्ते तक ही होती है और इसके बाद यह खांसी अपने आप ठीक हो जाती है। वैसे खांसी दो तरह की होती है, पहली सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली खांसी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। कभी कभी खांसी के साथ बलगम या कफ भी निकलता है तो इसे गीली या बलगम वाली खांसी कहते हैं। और यदि खांसी के साथ बलगम नहीं निकलता है और फिर भी आपको बार बार खांसने के बाद भी ऐसा लगता है कि गले में कुछ अटका हुआ सा है, तो इस तरह की खांसी को सूखी खांसी कहते हैं। दोस्तों, सूखी खांसी को आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन, फ्लू, सर्दी, स्मोकिंग, धूल मिट्टी के संपर्क के कारण, टीबी, अस्थमा, फेफड़ों की बीमारी जैसी किसी बड़ी बीमारी का होना, या फिर एलर्जी, किसी दवाई का साइड इफ़ेक्ट, हाई ब्लड प्रेशर की दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट की वजह से भी सूखी खांसी होती है। तनाव, मौसम में आया बदलाव, ज़्यादा सर्दी होना आदि सूखी खांसी के कारण होते हैं। और सूखी खांसी के लक्षण में बिना बलगम के खांसी आना, गले में कुछ फंसा हुआ सा लगना आदि सूखी खांसी के लक्षण होते हैं। सूखी खांसी भी दो तरह की होती है। नंबर 1 है काली खांसी, नंबर 2 है कुकुर खांसी। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे सूखी खांसी को दूर करने के घरेलू टिप्स। नंबर 1 है हल्दी का उपयोग। खांसी के इलाज के लिए हल्दी बहुत ही उपयोगी माना जाता है। इसका उपयोग आयुर्वेद में प्राचीन काल से हो रहा है। इसके लिए आप आधा कप पानी 2-3 मिनट उबालें, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएं, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का मिलाएं और 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाएं। इसे 2-3 मिनट उबालें, फिर 1 बड़ा चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को छान लें और इसका सेवन दिन में 3 से 4 बार करें। इस मिश्रण को जब तक पिएं जब तक कि आपको आराम ना मिल जाए। नंबर 2 है अदरक का उपयोग। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट लें और 1 कप पानी में उबालें और इसमें 2 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को थोड़ी थोड़ी देर में पिएं। नंबर 3 है चाय का उपयोग। आप अपनी चाय में तुलसी, काली मिर्च और अदरक मिलाकर बनाएं, इससे खांसी में आराम मिलेगा। नंबर 4 है काली मिर्च का उपयोग। काली मिर्च भी कफ में बहुत राहत देती है। इसे पीसकर दूध में मिलाकर पिएं। इसके अलावा काली मिर्च को पीसकर घी में थोड़ा भून लें और इसका सेवन करें, इससे आपकी खांसी में जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 5 है तुलसी के पत्तों का उपयोग। तुलसी के पत्तों का रस निकालकर इसमें शहद और अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार पीने से भी खांसी में आराम मिलता है। नंबर 6 है शहद का उपयोग। 1 चम्मच शहद दिन में 3 बार लें, इससे आपको ज़रूर आराम मिलेगा। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद ज़रूर लें, इससे रात को भी खांसी नहीं आएगी। दोस्तों, ये थे आज के हमारे कुछ ऐसे घरेलू टिप्स जो आपकी सूखी खांसी में राहत देंगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।